أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum students, I am Dr. Mirza Irfan Yavar, Associate Professor of Chemistry at University of Education, Dera Ghazi Khan campus. Students, due to the current situation, we have decided to go online and the course Organometallics I will be going to teach you. This course specially have been designed for the students of MSc 4th semester and BS 8th semesters, and we will try to understand all the topics of this course, and we will cover up inshallah in due time. So in first lecture, students, we are going to discuss introduction to organometallic compounds and the nomenclature of organometallic compounds. Nomenclature mean how we can give names to the organometallic compounds, especially the IUPAC name instead of the trivial names. Here I would like to point out one thing about this course, that when you are going to study this course, you must study some reference books and recommended books. And along the recommended books, I will recommend you also one very famous and very easy book to understand about the organometallic compounds. This book have been written by Ajay Kumar Gupta. It's an Indian author, and this book is very easily available on the internet. You can just go and download it. And if you don't find it on the internet, just drop me an email. I will send you the link of this book. Even I have in PDF form, and I can drop the PDF form in your inbox. So here with a question, you can see what is organometallic chemistry. So यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें हैं ऑर्गेनोमेटेलिक केमिस्ट्री को अंडरस्टैंड करते हुए जिनका ख्याल करना है, जिनको आपने थोड़ा सा गौर से पढ़ना है. फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट इज ऑर्गेनोमेटेलिक केमिस्ट्री और व्हाट आर द ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स. ऑर्गेनोमेटेलिक, एज इट्स ऑब्वियस फ्रॉम द नेम, जैसे कि नाम से श्योर है कि इसमें दो पार्ट होंगे. फर्स्ट पार्ट इज ऑर्गेनिक एंड द सेकेंड पार्ट इज अ मेटल. Metal can be from the main group elements, can be from the transition elements or from the F block elements, or it could be a metallite. And in the organic portion, as we know, the organic compounds are those in which the basic skeleton is around the carbon. So in organometallic compounds, there are two further conditions. First, organic, metal, and then there is a bond between organic portion or the ligand or the molecule, or you can say the organic group, and a metal. And the bond should be between the carbon of the organic portion and the metal. First condition, there should be at least one bond between metal and carbon. Carbon or metal ke darmiyan ek bond mandatory hai. Theek hai? और उसके बाद इस बॉन्ड की नेचर क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट है. टू टाइप्स के बॉन्ड्स होते हैं, एक आयनिक और एक कोवेलेंट. सो इन ऑर्गेनोमेटैलिक कंपाउंड्स, स्पेशली द बॉन्ड बिटवीन द मेटल एंड द कार्बन शुड बी कोवेलेंट, और इट कुड बी कोऑर्डिनेट कोवेलेंट, इन विच द कोवेलेंट ग्रुप कैरेक्टर इज डोमिनेट. But if the bond between the metal and the carbon is ionic, it will be counted in inorganic chemistry. But if the bond between the organic portion and the metal is covalent, these type of compounds will called as organometallic compounds, or it will be known as organometallic compound, and the chemistry of these compounds will be known as organometallic chemistry.
सो तो हम इसको कैसे डिफाइन कर सकते हैं कि ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स एनी मेंबर ऑफ अ क्लास ऑफ सब्सटेंस सेज कंटेनिंग एट लीस्ट वन मैटर टू कार्बन बॉन्ड इन विच द कार्बन इज पार्ट ऑफ एन ऑर्गेनिक ग्रुप एंड द सेकेंड पार्ट इज मैटर. So look at this slide. You can see here few structures. In first here, it's a bond between a metal and carbon, and especially the carbonyl complexes. So the carbonyl complexes of coordination chemistry will be counted as carbon organometallic compounds, and this bond is a sigma bond between the metal and the carbon. Sigma bond क्या होता है कि जिसमें head to head bond बनता है. फिर उसके बाद पाई बॉन्ड्स होते हैं, ठीक है, लेकिन सिग्मा बॉन्ड जो है वो मैंडेटरी. सेकेंडली आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके पास एक अल्काइल ग्रुप है, एंड दिस अल्काइल ग्रुप आल्सो हैव अ सिग्मा बॉन्ड विद द मेटल, जिसमें ये जो नेगेटिव चार्ज कार्बन के ऊपर होगा वो डोनेट हुआ हुआ है मेटल लिगेंड मेटल को, एंड दिस कार्बनल एंड दिस अल्काइल्स दे आर ऑलमोस्ट वर्किंग एज लिगेंड. सेकेंडली आप देख सकते हैं कि एल्कीन हो सकती है जिसमें फर्स्ट बॉन्ड मेटल के साथ सिग्मा है, सेकंड पाई बॉन्ड हो सकता है. थर्डली द कार्बीन और अल्काइलिडीन कॉम्प्लेक्सेस हो सकते हैं जिसमें सी जो ट्रिपल बॉन्ड है मेटल के साथ बना रही है, उसमें पहले सिग्मा बॉन्ड बनता है फिर दूसरे तो डबल बॉन्ड बनता है. तो इस स्लाइड पे हमने क्या सीखा कि वो कंपाउंड्स जिनमें मेटल और ऑर्गेनिक के दरमियान ऑर्गेनिक पोर्शन के दरमियान एक बॉन्ड मौजूद है और स्पेशली ऑर्गेनिक पोर्शन में भी कार्बन के साथ डायरेक्ट बॉन्ड है, उनको हम कहेंगे कि दे आर ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स. अब हम नेक्स्ट स्लाइड पे मूव करते हैं. सो हियर आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस सम एप्लीकेशंस ऑफ द ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स और इन नाउडेज हाउ केमिस्ट्रीज. अप्रॉक्सीमेटली जो वर्ल्ड में हाफ ऑफ द रिसर्च पब्लिकेशन हैं, जो आयरोस हम लोग रिसर्च में पेपर पब्लिश करते हैं, अबाउट 50% ऑफ दीज पेपर्स आर अबाउट ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स. क्योंकि जो ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक के दरमियान ब्रिज है वो ऑर्गेनोमेटेलिक केमिस्ट्री, कि ये दोनों केमिस्ट्रीज को कंबाइन करती है, इसलिए इसकी इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट कोर्स है आप लोगों के लिए कि आप इसको अंडरस्टैंड करें फॉर फ्यूचर. अगर आप लोग एमफिल और पीएचडी में जाना चाहते हैं दिस इज वेरी मच इम्पोर्टेंट, विल बी ऑफ कंटिन्यूइंग इम्पोर्टेंस थ्रू आउट द 21st सेंचुरी टू. सो द ऑर्गेनोमेटेलिक्स प्ले अ वाइटल रोल इन द इकोनॉमी. मोस्ट ऑफ द केमिकल्स अप्रॉक्सीमेटली 30 केमिकल्स विच वी यूज्ड प्राइमरीली इन इंडस्ट्री और ऑर्गेनोमेटेलिक्स कैटालिसिस की बेस पे बनाए जाते हैं, जैसे फॉर्मल्डिहाइड है, फॉर्मुलेशन प्रोसेस जो है उसमें हम ऑर्गेनोमेटेलिक कैटलिस्ट यूज़ करते हैं और इसको हम प्रिपेयर करते हैं. इसी तरह और बहुत सी कंपाउंड्स हैं जो बनाने के लिए हमें ऑर्गेनोमेटेलिक कैटलिसिस की ज़रूरत पड़ती है. क्यों? क्योंकि ऑर्गेनोमेटेलिक कैटलिस्ट की ये खसूसियत है कि हम इनको रिकवर कर सकते हैं और इनको रीयूज कर सकते हैं, जिसकी वजह से इनकी इम्पोर्टेंस जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है. सो लेट्स मूव फर्दर. यहाँ पे आप देखें आपको पीरियडिक टेबल नज़र आ रहा है, ठीक है, इसमें फर्स्ट टू ग्रुप्स हैं जो कि मेन ग्रुप एलिमेंट्स में आते हैं, उसके बाद बोरोन है, सिलिकॉन, जर्मीनियम, टिन, लेड, ये हैं, ये भी मेन ग्रुप्स में आते हैं, और ये दो दरमियान में जिन ग्रुप्स के ऊपर आप देखते हैं अभी कर्सर है, इनको बी के नाम से लिखा गया है, बी ग्रुप, बी ग्रुप, बी ग्रुप, आठ बी ग्रुप हैं. ये कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स के अंदर आप जो ट्रांजिशन मेटल्स देखते हैं ये वो हैं. तो ट्रांजिशन मेटल्स के वो कम्प्लेक्सेज जिनमें मेटल और कार्बन के दरमियान बॉन्ड बना हुआ होता है उनको भी हम ऑर्गेनोमेटेलिक्स में काउंट करते हैं और उनको भी हम ऑर्गेनोमेटेलिक्स में डिस्कस करेंगे और उनकी केमिस्ट्री को भी हम ऑर्गेनोमेटेलिक्स में डिस्कस करेंगे. आल्सो द कंपाउंड्स इन विच देयर इज अ डायरेक्ट बॉन्ड बिटवीन द कार्बन एंड द मेटल, फॉर एग्जांपल मैग्नीशियम, वेरी फेमस रिएजेंट, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, यू गाइस नो वेरी वेल, वी विल डिस्कस दिस रिएजेंट इन डिटेल, एंड लिथियम विद अल्काइल, अल्काइल लिथियम, लिथियम आइसोप्रोपाइल डाइमाइड, आइसोप्रोप सॉरी लिथियम डाइसोप्रोपाइलामाइड, एलडीए,
these are very famous bases and the compounds, especially the N-butyl lithium. This is an also organometallic compound. This is also an organometallic compound. So inke jo compounds hain, lithium, magnesium ke with carbon especially, ye jo hai organometallics mein lie karenge, transition elements hain, inke compounds jo carbon ya organics portion ke saath bond bana rahe honge, unko bhi hum organometallics mein compounds karenge, aur jo F block elements hain unko bhi, aur ye jo aapko slightly green color ki metals nazar aa rahi hain inko hum kehte hain metallites, क्योंकि ना ही तो ये perfectly non-metals हैं और ना ही perfectly इनके अंदर metal character होता है, ये भी bond बनाती हैं carbon के साथ, तो उन compounds को भी हम organometallics के अंदर ही count करते हैं। ये periodic table की छोटी सी brief discussion थी आपके साथ। तो अब तक हमने क्या पढ़ा है कि coordination compounds हों, basic या main group elements के compounds हों या metallites के, इनके वो कंपाउंड्स जिनमें ये कार्बन के साथ डायरेक्ट बॉन्ड बना रहे होंगे उनको हम ऑर्गेनोमेटैलिक केमिस्ट्री में कंसीडर करेंगे, आर दे विल कॉल्ड एज द ऑर्गेनोमेटैलिक कंपाउंड्स। ठीक है, इसमें हम बेसिकली मेन ग्रुप्स और कोर्स में कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री को डिस्कस करेंगे, लेकिन जो एफ ब्लॉक एलिमेंट्स हैं उनको जस्ट हम टच करेंगे, लेकिन उसकी ज्यादा इस कोर्स के अंदर कोई खास इंट्रोडक्शन के अलावा ज्यादा डिटेल नहीं होगी। सो लेट्स मूव अहेड। So here I would like to tell you before we go in detail about the organometallic chemistry, some history of organometallic compounds. So how we come to know about the organometallic compounds? First of all, in 1760, a French chemist, Louis Cladet, have discovered a coco dioxide. How he have prepared this coco dioxide is very interesting, that he took acetic acid, salt of potassium acetate, arsenic oxide and mix them together, and he got a coco dioxide with potassium carbonate and the evolution of organic carbon dioxide. So this coco dioxide is a oily red liquid and it's poisonous, very poisonous compound, and it's fuming, it produces fumes, so be aware of this. So this cocodile word have been abbreviated, or you can say it has taken from cocodus, a Greek word for evil smelling. Iski jo smell hai wo bahut buri hoti hai. This was the first compound which was prepared in 1760, but till that time there was no organometallic chemistry, or we were not familiar to the organometallic chemistry. Afterward, in 1828, a German chemist, Friedrich Wöhler, he prepared ammonium cyanide, which converts spontaneously to the urea, and which was since an inorganic compound, ammonium cyanide. We will move further toward the discovery. Firstly, in 1960, coco dioxide methyl arsenic compound was prepared. Later on, in 1820, William Zeiss prepared very famous salt, Zeiss salt, platinum and ethene complex. Afterward, Edward Frankland, he prepared diethyl zinc. Then later on in 1890, Ludwig Mohs prepared tetracarbonyl nickel compounds. And lately, very familiar compound, methyl magnesium iodide, was prepared by Philip Barbier. And immediately after that, we will discuss in detail too, related to methyl magnesium compounds, that alkyl magnesium bromides were prepared, which are known as Grignard reagent. And I think this Philip Barbier was also very famous, and he have somehow, we can say, he is to praise kar sakte ki isne firstly jo hai organometallic compounds ko ek line di thi. So here we go toward the Grignard reagent. It's very famous reagent, and it's also the first organometallic reagent which is found, and it has a number of application in organic chemistry and also in the inorganic chemistry and in synthetic organic chemistry. So it was discovered by Victor Grignard in 1900, just after the Philip Barbier. और इसमें key factors क्या हैं कि ethereal solvent, water free conditions अब use करते हैं, और Grignard जो था, he was working also in
University of Nancy from 1909 to 1919, and he shared this Nobel Prize with his colleagues on this work, Grignard, with the name of Grignard Reagent. He also worked at the University of Lyons from 1919 to till the end of his career, and he was awarded Nobel Prize in 1912. This is very much famous reagent in organometallic chemistry, this Grignard reagent. It could be used to prepare the different type of cohorts, primary alcohols, secondary alcohols, tertiary alcohols, and it can also be used to form CC bond, carbon-carbon bond formation, which is the very much utilization. We will discuss this later on in detail about the organometallics Grignard reagent, and a complete lecture you will find out in this course on Grignard reagent. So thanks to Grignard that he discovered this reagent and gave a new direction to the synthetic chemistry. So here I would like to introduce you organometallic compounds in a little bit more details. As we know earlier, we have discussed कि जैसे हमने पहले ही discuss किया कि जो organometallic compounds हैं इनके अंदर inorganic और organic दोनों chemistries जो है वो हम पढ़ते हैं, ये दोनों केमिस्ट्री के दरमियान ये एक ब्रिज। इस क्लास के जो मेंबर्स हैं उनके अंदर जो कंपाउंड हैं दे मस्ट कंटेन एटलीस्ट वन डायरेक्ट मेटल टू कार्बन बॉन्ड एंड दैट शुड बी अ कोवेलेंट बॉन्ड प्रेफरेबली। ठीक है, अब मेटल्स जो हैं मोस्टली हम उनके बारे में जानते हैं कि वो ट्रांजिशन मेटल्स हो सकते हैं, ठीक है, डी ब्लॉक से मेन ग्रुप से हो सकती हैं, एस ब्लॉक के एफ ग्रुप की हो सकती हैं, एफ ब्लॉक एलिमेंट्स, या फिर सम अदर मेटल्स जिनमें बोरोन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, आर्सेनिक, एंटीमनी, सेलेनियम है, चलोरियम, ये है, इनमें से भी कोई एक मेटल हो सकती है जिसने कार्बन के साथ एक बॉन्ड बनाया होगा, और उन कंपाउंड्स को हम ऑर्गेनोमेटालिक्स में काउंट करेंगे या दे विल कॉल्ड एज द ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड्स। ऑर्गेनिक आर कार्बन, कार्बन कंटेनिंग ग्रुप्स मे बी कार्बोनाइल, मे बी अल्काइल, एल्कीन, अल्काइन, एरोमेटिक्स, साइक्लिक और हेट्रोसाइक्लिक भी उसके अंदर हो सकते हैं। ठीक है, ये तमाम जो है ऐसे कंपाउंड्स जिनमें ऑर्गेनिक बॉन्ड डायरेक्टली मेटल के साथ अटैच होगा उसको हम कहेंगे कि ये ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड है। ठीक है, नेक्स्ट, as they have a lot of importance, lot of applications, these organometallic compounds, but they have some limitations too, and we should count these limitations too when we are working with them. So these compounds, firstly inorganic compounds, they are not flammable, we know it, they are very much stable on the shelf and they are ionic. So this is about the inorganic compounds. In this portion, they are not flammable, they are stable on the shelf and they are ionic compounds. So, and the next is organic compounds. They are flammable, they are covalent, can may be solid with low melting points and could be liquids or gases. ये जो organic compounds हैं वो flammable होते हैं, covalent bond उनके दरमियान होता है, ठीक है, और उनका जो melting point है वो very low होता है और वो solid भी हो सकते हैं low melting point वाले, जैसे कि आपके पास examples में phenol है, ठीक है, और इसी तरह से लिक्विड्स हो सकते हैं और ये गैसेस भी हो सकते हैं, इथेन, मीथेन, नेचुरल गैस, और लिक्विड में पेट्रोल है, पेट ईथर है और अदर जो है पेट्रोकेमिकल्स हैं, ठीक है, और इन दोनों के मिक्सचर से जो कंपाउंड हम बनाते हैं ऑर्गेनोमेटैलिक कंपाउंड्स, उनके अंदर टोटली डिफरेंट टाइप की जो है एप्लीकेशंस हैं, उनकी स्टेबिलिटी है कि दीज कंपाउंड्स आर वेरी वेरी अनस्टेबल, ठीक है, thermodynamically. So you have to be very careful when you are working with these compounds, and most of the organometallic compounds are pyrophoric. What is pyrophoric? Pyrophoric means they can flame very quickly, spontaneously, they are flammable. So to avoid their burning, we have to keep them in an inert atmosphere. If you guys don't know what is inert atmosphere, I would like to explain you here. इनर्ट एटमॉस्फेयर क्या है कि हम जो अपना कंपाउंड है उनको अंडर इनर्ट गैसेस रखते हैं जो किसी के साथ रिएक्शन नहीं कर सकती, जैसे कि नाइट्रोजन गैस है,
कौन है, नाइट्रोजन चीपर है, वेरी इजीली अवेलेबल है, तो हम फ्लास्क में नाइट्रोजन गैस डालते हैं या अपनी वेसल में नाइट्रोजन गैस डालते हैं और फिर उसके अंदर इस कंपाउंड को हम रखते हैं, जिससे नाइट्रोजन गैस की लेयर इसके ऊपर मौजूद रहती है और इसका डायरेक्ट कॉन्टैक्ट नहीं हो पाता ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स का विद एयर और विद ऑक्सीजन, और ये फ्लेमेबल नहीं रहते एनीमोर, और ये या यूँ कहने के बर्न नहीं होते, इनकी स्टेबिलिटी जो है वो इंक्रीज हो जाती है। और दूसरा हमने इनको मॉइस्चर से बचाना होता है, क्योंकि जैसे ही इनको मॉइस्चर टच करता है तो क्या होता है कि ये जो ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स हैं ये कॉरस्पॉन्डिंग अल्केन या ऑर्गेनिक कंपाउंड में कन्वर्ट हो जाएंगी और मेटल जो है वो अपने कॉरस्पॉन्डिंग हाइड्रोक्साइड में कन्वर्ट हो जाएगी। दैट्स वाई वी शुड बी वेरी मच केयरफुल व्हेन वी आर वर्किंग विद द ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स, और यू कैन से दैट दीज आर समहाउ द लिमिटेशंस ऑफ दीज ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स। Let's move further in transition metals, organometallic compounds. They provide us with richness and variety. क्योंकि transition metals जो हैं, उनके अंदर ये है कि उनकी oxidation state vary कर सकती है. +1, +2, +3, +4 depends upon that how many electrons they have in their d orbitals. ठीक है, उनमें से कितने oxidize होके जा सकते हैं. They can utilize their s, p and d orbitals. I think you are very much senior students, you must know what is s, p and d orbitals. Anyway, there you can see here this is s orbital which is in the form of a circle, and here is a loop of p orbitals. They could be in y direction, x direction or z direction, it depends. And then there is 5d orbitals. Theek hai, ye two ye keh sakte hain ki planes mein hai, प्लेन में होते हैं एक्स वाई वाई जी जी एक्स और एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर और जी स्क्वायर, ये 5d ऑर्बिटल्स होते हैं। ट्रांजिशन मेटल्स के अंदर ये एक स्पेशल एबिलिटी है, दे हैव स्पेशल एबिलिटीज दैट दे कैन यूज देयर एस पी एंड डी ऑल ऑर्बिटल्स टू मेक बॉन्ड विद द कार्बन ऑफ द लिगेंड। ठीक है, जिसकी वजह से ये डिफरेंट टाइप्स के जो कॉम्प्लेक्सेस बनाते हैं, और इनको हम इसी वेरिएबल वैलेंसी की बेस पे एज ए कैटलिस्ट भी यूज कर सकते हैं। ईच ऑर्बिटल टाइप कैन ईदर डोनेट और एक्सेप्ट इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। ठीक है, तो जो लिगेंड है वहां से एस और पी ऑर्बिटल जो है वो इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं डी ऑर्बिटल्स ऑफ द मेटल को ड्यूरिंग द फॉर्मेशन ऑफ कोऑर्डिनेट कोवलेंट कॉम्प्लेक्सेस एंड प्रोटेक्टेड particularly well suited to the to interact with s and p orbitals on organic species in similar ways to the coordination compounds. So organometallic compounds jo hain, especially jo transition elements hain, unke jo organometallic compounds hain unke andar bhi same bonding hoti hai jaise ki normal coordination compounds ke andar मौजूद होती है, लेकिन सिर्फ डिफरेंस क्या होता है कि नॉर्मल कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स में कोई भी एटम जो है नाइट्रोजन फास्फोरस लिगेंड का जिसके पास लोन पेयर है वो डोनेट करता है मेटल को, वो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड बन सकता है। बट इन ऑर्गेनोमेटैलिक ओनली एंड ओनली द लिगेंड्स व्हिच हैज लोन पेयर आर नेगेटिव चार्ज ऑन कार्बन एटम्स they will form when bond with the transition metal, these compounds will be known as organometallic compounds. So यहाँ पे हमने क्या चीज डन की कि s group metal हो, p block elements हो, d block elements हो या f block elements हो, जो mandatory condition है वो यही है कि carbon और metal के दरमियान एक bond होना चाहिए, कि जो ligand है या ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है उसकी कार्बन का बॉन्ड होना चाहिए मेटल के साथ। अगर उसकी नाइट्रोजन फास्फोरस या किसी और ग्रुप का बॉन्ड मेटल के साथ होगा तो वो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड तो होगा लेकिन वो ऑर्गेनोमेटैलिक्स में कंसीडर नहीं होगा। सो ऑर्गेनोमेटैलिक कंपाउंड्स में कंसीडरेशन के लिए ये प्री रिक्विजिट है कि मेटल और ऑर्गेनिक पोर्शन के दरमियान एक बॉन्ड होना चाहिए। ठीक है, आई होप यू अंडरस्टैंड दिस पॉइंट हियर। So let's move. So in transition metal, unlike conventional transition metal complexes, jo central metal atom hai in organometallic compound is often in very low oxidation state. Ki uski oxidation state high nahi hoti,
उसकी वेरी लो ऑक्सीडेशन स्टेट होती है, प्लस टू प्लस थ्री प्लस वन समटाइम, बट नॉट प्लस फाइव सिक्स प्लस सेवन लाइक इन मैग्नीशियम मैंगनीज इट्स पॉसिबल. ठीक है. एज ए रिजल्ट ऑफ द फ्लेक्सीबिलिटी इन द बॉन्डिंग एंड एबिलिटी टू ट्रांसफर द इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दीज ट्रांजिशन मेटल ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड्स आर ऑफ इंडस्ट्रियल इंपॉर्टेंस बिकॉज दे कैन बी यूज एज ए कैटलिस्ट. सो क्योंकि इनकी जो ट्रांजिशन मेटल ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड्स हैं इनके अंदर जो मेटल है उसकी वैलेंसी वेरी कर सकती है, प्लस वन से प्लस टू में जा सकती है और दोबारा फिर प्लस वन में आ सकती है. ये जैसे कि प्लैटिनम एक वेरी फेमस कैटलिस्ट है, इसको हम हाइड्रोजनेशन के लिए यूज करते हैं, कॉर्बुलेशन के लिए यूज करते हैं, कि उसमें प्लैटिनम जीरो से प्लैटिनम वन प्लस वन में कन्वर्ट होता है. ठीक है. साइक्लो ऑक्सीडेटिव एडिशन होती है, फिर उसके बाद रिडक्टिव एलिमिनेशन होती है और वो जो ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड्स हैं हम उसको यूज करते हैं एज ए कैटलिस्ट. So we will discuss also this this oxidative addition and reductive elimination in detail when we will be discussing the catalysis or catalyst part of this organometallic compounds. And here you can see there is some counting of electrons. Later on we will discuss effective atomic number rule, and in this effective atomic number rule we will discuss all these things in detail. So here I will not discuss that how we can count the electrons for a metal complexes and especially for the organometallic coordination complexes. Now we will move. So here the second part starts of today's lecture, or this first lecture. This is nomenclature of organometallic compounds. It's very simple, very easy. The nomenclature of organometallic compounds, you should not worry about this. That in this we will give the IUPAC names to our compounds. So here are certain ligands, when they attach, what are their names and what are their abbreviations, which you will see again and again in this course. So supplementary rules are used to give the additional information about the nature of the bonding within the organometallic compounds. First look at the many organic species here that act as a ligand, or you can say as a organic part in organometallic chemistry. First of all, there is very famous carbonyl compound. You can say also the carbon monoxide that work as a carbonyl ligand. Then methyl and butyl, methyl ME. Then tertibutyl, TBU, and cyclopentadienyl, and phenyl, benzene, and triphenylphosphate. Here these two are just somehow written differently. So this one, CH3-3C is the tertibutyl, this one, and this N-butyl is CH3CH2CH2CH2. And these are the abbreviation. For methyl we use ME, for N-butyl we use NBU, for tertibutyl we use TBU, और cyclopentadienyl जो है उसके लिए हम CP use करते हैं, phenyl के लिए PH लिखते हैं, triphenylphosphate के लिए हम PH3P लिखते हैं. ठीक है. Let's move further. Here you can see there are some famous organometallic compounds and their names. So, जब भी अपने ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड्स को नाम देना है या उसका नाम लिखने लगना है तो उसमें अपने दो चीजों का ख्याल रखना. सबसे पहले आपने जो ऑर्गेनिक पोर्शन है, जो ऑर्गेनिक पार्ट है, उसका नाम लिखना है. वो जो भी उसका नाम हो, जैसे इस फर्स्ट एग्जांपल में आप देख सकते हैं कि ब्यूटाइल है, और उसके बाद आपने सिंपली जो मेटल है इसके स्टैंडर्ड फॉर्म में उसका नाम लिख देना है, जैसे ब्यूटाइल लिथियम. ठीक है. उसके बाद आप ये दूसरा कंपाउंड देख सकते हैं, ये एक विनाइल ग्रुप लगा हुआ है मेटल के साथ. ठीक है. इसमें आपने सिंपली सबसे पहले ऑर्गेनिक पोर्शन विनाइल लिखा, फिर इसके बाद आपने मेटल को इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है मैग्नीशियम, और उसके बाद आपने जो एनायनिक पोर्शन है ब्रोमाइड क्लोराइड फ्लोराइड आयोडाइड व्हाटएवर इट उसको राइट कर देना. अच्छा, इसमें आप देखिए कितना इजी है नाम देना, कि आपने जैसे आईयूपैक नेम्स जब आप कोऑर्डिनेशन कंपाउंड जो है उनके लिखते हैं तो आप यूज करते हैं, जब नेगेटिव चार्ज हो एड लगाते हैं मैग्नीज एसीटेट समथिंग लाइक दिस,
और जब नॉर्मल होता है तो आप पूरा मेटल का नाम लिखते हैं, आपको चार्ज कैलकुलेट करना होता है, लेकिन इनमें ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड्स में आपने ऐसा कोई काम नहीं करना। सिंपली आपने क्या करना है कि ऑर्गेनिक पोर्शन का नाम लिखना है, उसके बाद मेटल लिख देनी है, फिर आपने स्पेस देके जो एनायनिक पोर्शन है या एनायन जो भी अटैच है उसके साथ मेटल के साथ अगर है तो वो लिखना, ठीक है। फिर इसके बाद नेक्स्ट आ जाता है ऐसा केस जिसमें आपके पास टू मेटल्स आते हैं, ठीक है, उसमें भी आपने सबसे पहले तो ऑर्गेनिक पोर्शन का नाम लिख देना है, और जब दो मेटल्स हों जिनमें से एक मेटल डेफिनेटली नेगेटिवली चार्ज्ड होगी, दूसरी मेटल जो है वो डेफिनेटली पॉजिटिवली चार्ज होगी, तो उसमें जो नेगेटिवली चार्ज मेटल है जैसे कॉपर है उसको पहले लिखेंगे, उसके बाद जैसे इस एग्जाम्पल में लिथियम है उसको बाद में लिखेंगे, तो इसका नाम हम लिखेंगे डाई मिथाइल कॉपर लिथियम, इट्स वेरी इजी, ठीक है। इसी तरह ये साइक्लोप्रोपाइल ग्रुप है, ठीक है, ये लिथियम इसके साथ अटैच है तो इसको हमने लिख दिया साइक्लोप्रोपाइल लिथियम, ठीक है। फिर इसके बाद विनाइल सोडियम, फिर डाइथाइल मैग्नीशियम, ठीक है, फिर मिथाइल मैग्नीशियम आयोडाइड, फिलिप बार्बर प्रिपेयर दिस कंपाउंड फॉर द फर्स्ट टाइम, ठीक है। उसके बाद है डाइथाइल एल्यूमिनियम क्लोराइड, ठीक है। अब इसके अंदर एक नॉन मेटल है, एनायनिक कंपाउंड एनायनिक रेडिकल है, उसका लिखा हमने एंड पे क्लोराइड डाइथाइल जो है आपने सबसे पहले लिखा और उसके बाद मेटल जो है एल्यूमिनियम। तो ये नाम लिखने का तरीका है। यहाँ पे दोबारा से मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ कि जब आपने ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड्स हैं उनका नॉमेनक्लेचर जो है उसके अगर क्वेश्चन आपके पास आया है, डेफिनेटली इन एग्जाम्स यू कैन गेट दिस टाइप ऑफ क्वेश्चंस, तो आपने करना क्या है कि सबसे पहले ऑर्गेनिक पोर्शन, ठीक है, जैसे ये ब्यूटाइल है, विनाइल है, डाइमिथाइल है, साइक्लोप्रोपाइल है, विनाइल है, डाइइथाइल है, मिथाइल है या डाइइथाइल है, ये जो डिफरेंट आप इन एग्जाम्पल्स में देखने ये है, सबसे पहले ऑर्गेनिक पार्ट लिखना है, उसके बाद मेटल लिखना है, और जब दो मेटल्स आ जाएं तो फिर पहले नेगेटिवली चार्ज्ड मेटल जैसे ये कॉपर वाली एग्जांपल है लिखनी, फिर लिथियम लिखनी है जो पॉजिटिवली चार्ज मेटल है, और जब ऐसी मेटल्स जिसकी वैलेंसी एक से ज्यादा है, जिसकी एक तरफ ऑर्गेनिक पोर्शन लगा हुआ है दूसरी तरफ जो है एनायनिक रेडिकल है जैसे ब्रोमाइड, क्लोराइड, क्लोराइड, एसिटेट, व्हाटएवर इट कुड बी, वो है, तो उसमें पहले अब ऑर्गेनिक पोर्शन, फिर मेटल, और फिर उस मेटल के साथ जो भी एनायन अटैच है आप वो लिख देंगे जैसे कि ब्रोमाइड। इट्स वेरी सिंपल टू गिव नेम्स टू द ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड्स, एंड दिस इज स्टैंडर्ड एंड यूजुअल फॉर ऑल टाइप ऑफ ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड्स। ओके, सो नाउ वी विल मूव आवर लेक्चर नेमिंग द इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स। अच्छा, इसमें एक न्यू कॉन्सेप्ट आ गया, ठीक है, अब तक हमने वो मेटल्स डिस्कस की थी जिनके अंदर वो लिगेंड्स डिस्कस किए जिनके अंदर जस्ट वन बॉन्ड है या वन डोनर एटम है, वन कार्बन जो है डायरेक्टली मेटल जो है को डोनेट कर रहा है पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, लेकिन कुछ ऐसे केसेस होंगे जिनके अंदर जो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो डीलोकलाइज्ड होगा। ये जैसे आप सर्कल देख रहे हैं, इसमें दो डबल बॉन्ड्स हैं, इसमें तीन डबल बॉन्ड हैं, और इसमें ये डीलोकलाइज्ड होगा। अच्छा, ऐसे केसेस में हमने देखना है कि कितने कार्बन जो हैं वो मेटल को इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहे हैं, एक या एक से ज्यादा टुगेदर भी कर सकते हैं और सिंपली एक भी कर सकता है, और इस किस्म की जो केसेस हैं जिनके अंदर एक या एक से ज्यादा कार्बन एट ए टाइम इलेक्ट्रॉन मेटल को डोनेट कर रहे होंगे उनको हम कहते हैं हेप्टिसिटी। ठीक है, व्हाट इज हेप्टिसिटी, कि जो नंबर ऑफ डोनर कार्बन एटम्स विद एन ऑर्गेनिक स्पीशी दैट आर डायरेक्टली इंटरैक्टिंग विद द मेटल इज स्पेसिफाइड बाय अ प्रीफिक्स ईटा, उसको हम किस प्रीफिक्स से शो करते हैं, ईटा से, एंड आफ्टर दिस this eta is called also, this phenomena is also called as hepticity, you can say this is called hepticity, this is known as hepticity। तो इसमें मैं एक बार फिर से आपको explain करूँगा कि वो
ऑर्गेनिक लिगेंड्स जिनके अंदर इलेक्ट्रॉन जो है डीलोकलाइज्ड हैं, यानी कि वो रेजोनेंस में है, मूव कर रहे हैं, ठीक है। ऐसे के अंदर पॉसिबिलिटी ये होती है कि एट ए टाइम एक से ज्यादा कार्बन एटम जो है वो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहे होंगे या वो इंटरेक्ट कर रहे होंगे मेटल के साथ, ठीक है। उस केसेस में जितने कार्बन मेटल के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं एट ए टाइम, उसको हम लिखेंगे ईटा के ऊपर, और इसको हम कहते हैं हैप्टिसिटी। क्या कहते हैं? हैप्टिसिटी, द नंबर ऑफ डोनर एटम्स इन ऑर्गेनिक इन एन ऑर्गेनिक स्पीशी दैट आर डायरेक्टली इंटरेक्टिंग विद द मेटल is known as the hapticity. This hapticity could be one. If one carbon is interacting with the metal, this hapticity will be two. If two carbons are interacting with the metal, and if three, like this structure, the hapticity will be written as eta 3, or hapticity will be 3, triheptocyclopentadienyl. And if it's all the five carbons are directly interacting with the metal, then it will be known as पेंटा हेप्टो साइक्लो पेंटा डाइनाइल। तो उसमें आपने करना क्या है, नॉमेनक्लेचर में नाम लिखते हुए उसका, कि पहले मोनो फॉर वन, बेस फॉर टू, ट्राई सॉरी मोनो फॉर वन, डाई फॉर टू, ट्राई फॉर थ्री, और पेंटा फॉर फाइव, एंड टेट्रा फॉर फोर, हेक्सा फॉर सिक्स, वो लिख के आगे आपने लिखना है हेप्टो और फिर लिगेंड का नाम, जैसे कि यहाँ पे है साइक्लो पेंटा डाइनाइल। It's very easy and this concept is very important from examination point of view too. And you can get also some examples, some ICMCQs and some other type of questions related to these things too. So what is hapticity? Hapticity means the number of carbon atom in an organic species that are directly interacting with the metal. It will known as hapticity. कि जो एक लिगेंड है उसमें जब एक से ज्यादा कार्बन मेटल के साथ डायरेक्टली इंटरेक्ट कर रहे होंगे तो उसको हम प्रीफिक्स ईटा से कनेक्ट करेंगे और उसको हम कहेंगे कि ये है hapticity. This is called hapticity. और उसमें मोनो डाई ट्राई टेट्रा पेंटा कुछ भी हो सकता है. There are some examples of benzene and cyclopentadiene. And very famous ferrocene in which 2-5 member rings are making a sandwich complex with the metal iron. So this is known as ferrocene. And these are also known as metallocene. Metallocene is also a very important topic in organometallic chemistry. Definitely we will discuss in detail later on. So next, move to the next slide. After this important concept of so write hydrocarbon ligands before the metal. First rule, like you have ferrocene, if trivial name, but when you are going to write its IUPAC name, you will write bis, penta, bis because this is two rings, bis, penta, hepto because its hepticity is 5, all the 5 carbons are interacting with the metal, so bis, penta, hepto, cyclo, penta, diinyl iron. This is his IUPAC name. So ligands which can be act as a donor, carbonyl, carbene, carbine, cyclopropanyl, cyclobutadiene, cyclopentadienyl, benzene, 1,5-cyclodiene complexes, ethylene, acetylene, pyrrolidine, alkyl, or side. So all those ligands in which you have a double bond and this double bond make its electron delocalization between more than one electron, one carbon, 2, 3, 4, 5, in these type of cases it's possible that ki jo aapka ligand hai wo ek se zyada carbons ke sath interact kar raha ho metal ke sath, तो इस कॉन्सेप्ट को हम कहेंगे हैप्टिसिटी। और इस सूरत में हम जब नाम लिखेंगे तो हम यूज करेंगे जब मोर देन वन लिगेंड आ जाएंगे तो बिस ट्रिस, ठीक है। बट हैप्टिसिटी के साथ वही पेंटा टेट्रा ट्राई डाई या मोनो डिपेंड के कितने कार्बन्स लिगेंड के इंटरैक्ट कर रहे हैं मेटल के साथ,
सो अंडरस्टैंड। तो यहाँ पे मैं थोड़ी सी हेप्टिसिटी आपको एक दफा फिर बताता चलूँ कि हेप्टिसिटी क्या है, कि जब किसी भी लिगेंड की ऑर्गेनिक स्पीशी के एक से ज्यादा कार्बन मेटल के साथ इंटरेक्ट कर रहे हो या बेशक एक ही कर रहा हो तो उसको हम कहेंगे हेप्टिसिटी, और उसको हम प्रीफिक्स जो यूज करेंगे उसके लिए होगा ईटा। ठीक है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट इन ऑर्गेनोमेटेलिक केमिस्ट्री एंड स्पेशली इन द नॉर्मन।